घने जंगल में एक बड़ा और ताकतवर शेर रहता था। उसकी दहाड़ इतनी जोरदार थी कि छोटे छोटे जानवर कांप जाते थे। वह रोज जंगल में घूमकर अपनी दहाड़ से सभी जानवरों को डराता। हिरन भाग जाते, बंदर पेड़ों पर चढ़ जाते और खरगोश अपने बिल में छिप जाते। एक दिन जंगल के जानवर इकट्ठा हुए और बोले, अगर हम सब मिलकर रहें तो किसी से डरने की जरूरत नहीं। अगले दिन जब शेर ने दहाड़ा तो सभी जानवर मिलकर उसके सामने खड़े हो गए। यह देखकर शेर हैरान रह गया। उसे समझ